नाम है आकाश और आप देख रहे हैं सुपरसेल टेक। तो सुपरसेल टेक को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाइए जिससे आपको नोटिफिकेशन मिलेगा और वीडियो जल्द से जल्द देख पाएंगे। तो भाई ये आज ही मैं दूसरी वीडियो डाल रहा हूँ क्योंकि यार भाई मुझे बहुत लोग ने कमेंट किया कि भाई मनी ट्री कैसे आएगा, मनी ट्री कैसे आएगा। और ये जो रॉकेट आप देख रहे हैं फायर रॉकेट करके जो नाम है इसका, फायर वर्क सॉरी, तो ये कैसे आएगा बहुत से लोग के बेस में नहीं आ पा रहा है भाई। तो मैं आज आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि आपको ये कैसे आएगा और आपको सबसे क्वांटे में मतलब जैसे आपको दिख रहा है ये जो आपको मेरे जो साइड पे आपको ये मेरे ग्रीन ट्रीज दिख रहा है, आपको ये यहाँ पे कैसे लाना है। तो जैसे आपने देखा मेरा बेस बहुत फैला हुआ है तो मगर यहाँ पे मैंने गैप छोड़ा है तो यहाँ पे वो ट्री आ सकता है। तो आपको पूरा बेस ऐसा कवर करके रखना है कि आपका जो भी ट्री हो यहाँ पे साइड पे है। तो मैं आपको एक फोटो दिखाऊंगा वैसा टाइप का आपको बेस बनाना होगा जैसे कि ये आपको फोटो दिख रही है। अब बात करते हैं आपको ये ट्री कैसे आएगा। तो यार बहुत सारे लोग को मेरे में कमेंट आया कि भाई ये ट्री हम कैसे, हमको हाउ टू गेट मनी ट्री, ऐसे करके बहुत सारे लोगों ने मुझे क्वेश्चन लिखा। लेकिन भाई अब मुझे भी खुद नहीं पता था, लेकिन अभी थोड़ी देर पहले क्लैश ऑफ क्लैन का एक फॉरम में मतलब कि ये आया है कि इसको ऐसे मिलेगा। तो यार भाई कोशिश करो कि आपका बेस में मतलब कि ट्री, क्योंकि भाई बहुत सारे लोग के बेस में पूरे ट्री होते होंगे तो अब आने के चांसेस नहीं रहते होंगे। तो आप साफ कर दिया, रिमूव कर दीजिए ज़्यादा से ज़्यादा। तो जैसे कि मैंने आप देख रहे हैं यहाँ पे खाली करके रखा है, क्योंकि मुझे चाहिए मनी ट्री यहीं पे साइड पे, क्योंकि एक बार ही वो मनी ट्री आएगा, क्योंकि फिर हम इसको रिमूव कर देंगे तो वापस वो ट्री नहीं आएगा, क्योंकि एक ही बार आएगा। ये जो मैं बोल रहा हूँ वो कंफर्म है। भाई 2 बार आ जाए सॉरी यार, मेरी कोई इसमें नहीं है, क्योंकि अब क्लैश ऑफ क्लैन वाले कुछ भी कर सकते हैं यार। मेरे हिसाब से एक ही बार आएगा। तो ये भाई आप रिमूव कर दो, आपके जितने भी ऑब्स्टिकल है सब, मतलब ज़्यादा भी नहीं, आप पूरे ही रिमूव कर दी थोड़े बहुत। अब जैसे कि मैंने यहाँ पे रिमूव किया तो देखिए मेरा फायर वर्क यहाँ पे आ गया है, जो कि भाई बहुत अच्छा लग रहा है देखने में। जिसको मैं रिमूव नहीं करूँगा परफेक्ट प्लेस पे आया है। और मेरी पिछली वाली वीडियो में आपने देखा था फायर वर्क, मेरे पास 5 ठो फायर वर्क थे जिसको मैंने रिमूव किया 2-3 ठो। पिछली वीडियो में मैंने देखा है कि रिमूव करने में हमको क्या मिलेगा, तो वो भी देख सकते हैं। मैं आपको इसको लास्ट की वीडियो में दे दूँगा। तो यार भाई यही बताने के लिए मैंने इस वीडियो में डाला है कि आप अपने रिमूव कर दीजिए, अपना बेस को फैला दीजिए, जो कि आपको स्क्रीन में जैसा बेस दिख रहा था। और क्योंकि बहुत सारे लोग के ट्री आने में टाइम लग रहा है भाई। अब इतने सारे लोग गेम खेलते हैं तो अब क्लैश ऑफ क्लैन ज़्यादातर जो ऑफलाइन प्लेयर रहते हैं उनको पहले देता हैगा ये ऑब्स्टिकल, क्योंकि भाई लिख के ले लो। मैंने जितने बार भी न्यू कुछ भी आया वो मैंने हमेशा ऑफलाइन बेस में पहले आया है। जो लोग ऑफलाइन रहते हैं तो भाई आपको आप बिल्कुल चाहिए ही है तो आप अपना बेस को क्लोज कर दो 2-3 दिन के लिए, आराम से आपके में आ जाएगा, लिख के ले लो। तो भाई बस यही बताने के लिए मैंने वीडियो किया। तो आज के लिए इतना ही, गुड बाय। Goodbye, my friend. You have been the one. You have been.